ਕਾਲਕ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋਂ ਧੋ ਲਈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਕਾਲਕ ਉਹ ਮਸੂਮਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਵਾਲੀ ਕਾਲਕ ਕਿੱਦਾਂ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਧੋ ਲਊਗਾ? ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਾਪ ਦਾ ਅੰਤ ਕਰ ਲੈਣ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮੂੰਹ ਕਹਿ ਦੇਣ ਵੀ ਸਾਡੇ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਕਤਲੇਆਮ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਵੱਸਦਾ, ਚਾਹੇ ਹਿੰਦੂ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਚਾਹੇ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਚਾਹੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਈਸਾਈ ਹੈ, ਸਭ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਨਸਾਫ਼ ਹੋਵੇ। ਜੇ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹ 36 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 34 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਟੋਰਚਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਟੋਰਚਰ ਸਹਿਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਲੱਠ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਾਲਕ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਧੋਲੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਬੁੱਤ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਨ ਸੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲੈਣ। ਬਿਲਕੁਲ, ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਧੱਕੇਸ਼ਾਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਪਾਪ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਬਿਤ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਅੰਤ ਆ ਚੁੱਕਾ। 25 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਇੱਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰੰਗਤ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ, ਚਾਹੇ ਹਿੰਦੂ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਚਾਹੇ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਈਸਾਈ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਮੇਕ ਹੋ ਕੇ ਰਹੋ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ 'ਚ ਨਾ ਫਸੋ, ਇਹ ਤੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗੇ। ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਜੀ, ਜੇ ਇੱਕ ਬਿਲਡਿੰਗ ਤੋੜੀ ਆ, ਮੇਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਘਰ ਬਣਨਾ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੱਚੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਪੱਥਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਬਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦਿਆਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸਕੱਤਰ ਡਾਕਟਰ ਰੂਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ 595 ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੰਬੰਧੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਰੂਪਰੇਖਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ 550 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੁਰਪੁਰਬ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਲਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਸਬ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਯੂਨੀਅਨ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਹੇਠ ਇਕੱਤਰਤਾ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਫਾਰਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੁਰਪੁਰਬ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਗਮ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ, ਕਿਰਤ ਕਰੋ, ਨਾਮ ਜਪੋ, ਵੰਡ ਛਕੋ ਅਤੇ ਸਭੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਰਤਾ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਉਹ ਘਰ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਇਸ ਕਾਰਜ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸਬ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇਵਾਰ ਤਰੀਕਾ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਕਰਕੇ 13 ਜਨਵਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੱਕ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ 300 ਪ੍ਰਾਪਤ ਧਰਤੀਆਂ 'ਤੇ ਅਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਸਮਾਗਮ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਸਮਾਗਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਥ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਰਾਗੀ, ਢਾਡੀ, ਕਵੀਸ਼ਰ ਅਤੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਜਸ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵਣ ਕਰਾਉਣਗੇ। ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀਆਂ ਤਰੀਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਤਖਤੂਪੁਰਾ ਸਾਹਿਬ ਮੋਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 15 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਲਾਹੌਰ ਇੱਥੇ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਿਤਾ ਪੁਰਖੀ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਸੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਮਾਗਮ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਬਾਕੀ ਸਮਾਗਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕਾਂ 'ਤੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਮਾਗਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੁਰਪੁਰਬ ਨੂੰ ਸਮਾਪਤ ਕਰਕੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸੂਬਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ੍ਰੀ ਜਾਖੜ ਲੋਕ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ੀ ਦੀ ਸੂਚੀ ਵਾਲੀ ਗਠੜੀ ਲੈ ਕੇ ਪੁੱਜੇ। ਗਠੜੀ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ਼ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ ਜਾਖੜ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਫੜ ਕੇ ਆਖਿਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ 4 ਲੱਖ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ਼ੀ ਕਰਨ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ। ਚਿੱਠੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗਲਤ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਣ ਨਾਲ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਜੋ ਪੁਲਿੰਦਾ ਹੈ ਉਨ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕੇ ਨਾਮ ਐਡਰੈਸਿਸ ਕੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਬੰਡਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਜੋ ਮਾਨਯ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਕੇ ਝੂਠ ਕਾ ਜੋ ਪੁਲਿੰਦਾ ਹੈ ਉਸਕੋ ਪਰਦਾਫਾਸ਼ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਯੇ ਮੈਂ ਵੋ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕੀ ਲਿਸਟ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਜਿਨ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕਾ ਕਰਜ਼ਾ ਅਬ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਮੈਂ ਹਮਾਰੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਨਕਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕੀਆ ਹੈ 4,14,285 ਕਿਸਾਨ ਹੈ ਜਿਨਕਾ ਕਰਜ਼ਾ ਆਜ ਤੱਕ
3417 करोड़ रुपए का कर्जा अब तक माफ किया जा चुका है, और हमारा जो ध्येय है, हमारा निशाना है 10,25,000 किसानों का 9,500 करोड़ रुपए का कर्जा हम माफ करने की तरफ ये पहला कदम हमने उठाया है। पंजाब के कैबिनेट मंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने मरिंडा इलाके दियां जेतू पंचायतों का सन्मान ते रल मिलकर चलने लिए कहा। चन्नी ने कहा सारियां नूं पार्टी बाजी तो उपर उठ के पिंड के विकास कामों में योगदान पाना चाहिए। एक सवाल के जवाब चन्नी का कहना है औरतों ने 50% राखवेकरण तहत नुमाइंदगी करने का मौका दिता गया है, औरतों भी अगे आके काम करने की लोड़ है। कचम कौर साहब के मरिंडा ब्लॉक दियां जिन्नियां पंचायतां चुनिया गई सारिया ने ही सरकार नूं कांग्रेस पार्टी नूं समर्थन दिता है। सारे साडे विचकार इत्थे आके हाजिर होए है। सारिया लगभग पंचायतां कांग्रेस पार्टी नाल संबंधित चुनिया गई। मैं सारिया नूं मुबारकबाद दे रहा ते अज असीं गुरु साहब का ओट आसरा लिया, पाठ के भोग पुआए है ते गुरु साहब का शुकराना किया है ते पंचायतों की कामयाबी के लिए अरदास की है। जिन्नियां भी साडियां पंचायतां किसी दे भी सारे इलाके दे विच किसी एक दे भी कागज़ रिजेक्ट नहीं होए, ये चीज़ का रिकॉर्ड गवाह है। हालांकि रौला पैंदा जी कागज़ रिजेक्ट हो जाते हैं चक के ले जाते, लेकिन हलका चमकौर साहब दे विच किसी पंच किसी सरपंच की चोण वास्ते कागज़ नहीं रिजेक्ट होए, किते धक्का नहीं होया। एक वोट पर भी लोग जीते है, दो पर भी जीते है, चार पर भी जीते। कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने कानून बना के पंजाब दे विच कांग्रेस पार्टी ने 50% औरतों को मौका दिता पंच सरपंच बनने का। हुण मैं बीबिया भैणों बेनती करांगा जिहड़े जीते है कि वह आप बागडोर संभाल के अगे हो गए। कदर डकैती दे लुटखो वर्गियां 20 वारदातों नूं अंजाम देण वाले लड़िंदे गैंगस्टर विक्की उर्फ सैमुअल नूं पुलिस ने हथियारां समेत गिरफ्तार करन विच सफलता हासिल कीती है। फेसबुक ते लाइव होके दो कतलों की जिम्मेवारी लैण वाले गैंगस्टर विक्की सैमुअल नूं पुलिस ने काबू कर लिया। विक्की सैमुअल पुलिस नूं करीब 20 केसां विच लड़िंदा सी। सैमुअल दे संबंध खतरनाक बदमाश सुखप्रीत बुड्ढा नाल भी दसे जांदे आ। IG फिरोजपुर MS चीना ने दस्सिया कि विक्की सैमुअल तों डुंगाई नाल पुछगिछ कीती जा रही है, जिस तों कई अहम खुलासे होण दी संभावना है। विक्की सैमुअल नाम का गैंगस्टर जो पिछले 20 मुकदमे दर्ज ने 20 बाई उसके फिरोजपुर के, प्लस उसने 2 महीने पहला एक कैंट थाने के कोल डबल मर्डर किया, शरेआम मतलब डबल मर्डर करके, और उसने फेसबुक के उपर इसनों कन्फेशन की कि जोड़ा मेरे खिलाफ़ चलूगा वह इल्जाम जोड़ा इल्जाम मर्डर होगा। ये मर्डर करके 2 बंद का यह बंदा फौड़ा सीगा विक्की सैमुअल, एक गैंगस्टर है, और इसनों पुलिस पार्टी ने एक चैलेंज समझदिया होया फिरोजपुर पुलिस ने SFC साहब साहब प्रीतम सिंह इन्हों की रहनुमाई थले SPD साढ़े साहब बलजीत सिंह अपने इंस्पैक्टर साहब ने तलोचन सिंह प्लस काउंटर इंटैलीजेंस विंग साड़ी पंजाब की उन्होंने टैक्नीकल सैल, सो जॉइंट ऑपरेशन के दौरान इस गैंगस्टर असी वी आर फॉलोइंग हिम एंड अल्टीमेटली साढ़े इलाके के दौरान साढ़े काबू आ गया। इसी को एक टाटा सफारी और 32 बोर का जो रिवॉल्वर है जिस राही इन्हें मर्डर किए दोनों वो मिल गया, और इन्हें कन्फेस भी किया कि असी 7 जणे ने रल के जो डबल मर्डर किया। जिस तरह कि आप जी को पता ही है पहला मीडिया में रिपोर्ट हो गया सी कि इसी फेसबुक के उपर ही इन्हें आप ही मान लिया कि जग्गा जगसीर जग्गा जो कि NDPSA में कनेक्ट सगा फिरोजपुर जेल च बंद सी। विक्की सैमुअल भी किसी होर केस जो 20 मुकदमे दर्ज है गया जेल के दौरान इन्होंने तकरार हुई, वो छोटी मोटी तकरार के दरह रहने वो पैरोल से बाहर आया सी जग्गा इसकी जमानत हो गई, तो इसने इन्फॉर्मेशन लैके भी किसी के बर्थडे पर बैठे है उत्थे रात को 12 बजे निकलन गए। इन्होंने 7 बंदियां ने रल के बॉर्डर प्लैन किया और एग्जीक्यूट किया। 2 बंदे पहला फड़े गए सी, रैसट पै गई सी, तीसरा विक्की सैमुअल का रैसट पै गया, 4 बंदे होर वॉन्टड ने वो कन्फेस किया इन्हें साढ़े को पुलिस के इंटरोगेशन दौरान कि असी 4 बंदे होर सी जे पुलिस तो वॉन्टड है, और बहुत जल्द वो 4 बंदे भी हजे साड़ी पूछगिछ का हिस्सा है, बट ये सुखप्रीत बुड्ढा गैंग के नाल संबंध बनाने की कोशिश कर रहा है। बाकी हिस्सा कितना कंटैक्ट होया और 2 महीने जोड़ा भगौड़ा रहा उस दौरान ये कितने कितने ठहरा सी एरियां कि उन्हें कोई क्राइम भी किया वो डिटेल विशा जोड़ा वो असं हूँ नहीं दस सकते बिकॉज ये असं पुलिस रिमांड लैके फरदर पूछगिछ चुबा रहे। पटियाला विखे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बाहर किसानों वालों अपनी मंगों को लैके रोस प्रदर्शन किया गया। SBI की शाखा के बाहर रोस प्रदर्शन करते किसानों ने कहा कैप्टन सरकार ने सत्ता चाहन तो पहला किसानों वादे किए जो सरकार अज तक पूरे नहीं कर सकी। किसान आगुआ का कहना है
किसान बैंक की किस्त अदा नहीं करते उन्हों की गिरफ्तारी के भी हुक्म जारी कर दिए गए जिस दे रोस वजो उन्हों वालों रोस प्रदर्शन किया जा रहा है। असी SBI बैंक इंडिया के सामने आप दिया जो मुख मंगा नू लेके बैठे हाँ जो कैप्टन सरकार ने सत्ता च आने तो पहला बड़े बड़े वादे करके लोगों नाल वोटां लईयां ने कि आउण साडी सरकार बण ते असी सारे किसानों ते मजदूरों का कर्जा आड़तियां ते बैंकां दा साफ कर दांगे ते बाकी जो कर्जा का माफ करन दीआं गल्लां दूर ने हुण सरकार ने एक नवीं पंजाब दी प्लैनिंग चलाती कि बैंकों ऑर्डर कर दिते ने भी जिहड़े किसान कर्जा नहीं भरते उन्होंने वरंट कढ़ने शुरू करते उन्हां दे गिरफ्तारियां पाउणियां शुरू कर दित्तियां ने ते असी एक नाल होर मेन मुख मंग लैके बैठे हाँ कि बैंकां जो लोन दिंदियां ने साडे ग्रांटरां नूं भी हुण उन्हां दीआं गिरफ्तारियां दे इहनां ने वरंट कढ़े ने तो सब एक चैक लै लैंदियां ने प्रनोट भरा लैंदियां ने तो आड़ती भी खाली चैक लै लैंदे आ। वह भी साडी मेन तौर पर मंग है कि वह साडे वापस किए जाण क्योंकि असी जदों किसान कोई भी करजा लैंदा है तो बकायदा तौर पर अपनी जमीन पहले ही रजिस्टरी करवा दिंदा बैंकां नूं ते साडी मंग है कि वह चैकर ते प्रनोट खाली साडे वापस किए जाण। वो हाल तक तो सानू का ड्रामा ही जापता है क्योंकि जो इन्होंने पहला वादा किया वो अपना कैंप लगाया सी इन्होंने एक ऐलान किया कि असी 1.5 तो 2 एकड़ तो कदे करजे माफ कर रहे हैं। असी हुण भी बकायदा JR दर्शन सिंह गिल नूं मिल के आए हैं उस बहुत किसान इहो जिहे ने जिन्हां दे वो पिंडां दे विच एक एकड़ वाले भी रह गए जिन्हां का कोई हले करजा भी नहीं माफ होया। असी पुछ के आए वो कहिंदे जी हले अगले 2 महीनों तक लिस्ट दुबारा जारी करनगे पर एक इन्हों का शोशा ही है ड्रामेबाजी है बहुत बहुत ही घट किसानों के जो नवे करजे से माफ हुए हैं जो बहुत चिर तो अपने डिफाल्टर किसान सके उन्होंने वो लिस्टा जारी कर रहे हैं भी उन्होंने वो रहत दे रहे हैं। साडा अगला स्टैप है जो 5 जनवरी तक का साडा इतने दिन रात का पक्का मोर्चा लग्या रहना है जो उस तो बाद साडी कोई कैप्टन सरकार ने या बैंक ने कोई सुनवाई ना की उस तो बाद जो साडी सूबा कमेटी का फैसला होगा असी उस आधार से अपना पक्का मोर्चा होर अगे जिवें होना वो लावांगे। मौसम विभाग ने जानकारी दिंदिया कहा है कि आने वाले दिनों में ठंड में वाधा हो सकता है 4 से 5 जनवरी को मीह पैण की संभावना है। जिस तरह की असी देख रहे हैं कि जिहड़ा नवे साल का आगाज है काफ़ी सर्दी के नाल होया जिहड़ा टैंपरेचर है कल साढ़े को जिहड़ा दिन का तापमान है 4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है बट हुण आने वाले दिनों में यह संभावना हैगी है कि जिहड़ी थोड़ी बहुत बदलवाई जरूर बनी रहेगी और सवेर वेले जिहड़ी धुंद पैण की संभावना हैगी है और इस दे तहत ही जिहड़ा अज तापमान है वह साडे कोल जिहड़ा रात का तापमान 9 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। सो जिवें कि अज ही तापमान जिहड़ा कल नालों मतलब वध गया होया तो आने वाले दिनों में भी जिवें रात का तापमान थोड़ा जिहा वधण दा आसार है और दिन का तापमान घटेगा तो जिहड़ी सर्दी है वह शीत लहर इस तरह ही बरकरार रहेगी। बरसात के चांसिस हले जिवें साडे कोल जिहड़ी फ्राइडे तक की फोरकास्ट हैगी है उहदे विच हले कोई चांसिस नहीं है तो बट ये है कि 4-5 तो बाद जिवें लगातार जे टैंपरेचर इस तरह ही वधदे रहे तो हो सकता है कि 4-5 तो बाद जिहड़ी है बारिश की भी संभावना हो सकती है। वैसे तो जो चल रहा मौसम हैगा यह कणक वास्ते फेवरेबल हैगा कि टैंपरेचर जोड़े ने कूल ने फेवर करते हैं जो बारिश भी हो जाती है तो वह भी कोई नुकसान नहीं हैगा क्योंकि इन्होंने दिनों दे विच पानी की लोड़ हैगी है फसल नू जे बारिश हो जाती है तो साढ़े कोल जिहड़ा पानी है वह जिहड़ी इरीगेशन है वह एक असी सेव कर सकते हैं ताकि जिहड़ी पूर्ति की जा सके। देख रहे हो पटियाला TV पटियाला TV जोड़े आप जी ने सुने पंजाब अते देश नाल हमेशा देखते रहो पटियाला TV।